ਇਹ ਧਮਾਨ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਅਮਰਜੀਤ ਧਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਨਿੱਘਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਗੁਸਾਈਆਣਾ ਕੁਰਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਡੇਰੇ ਦੇ ਮਹੰਤ ਬਾਬਾ ਧਨਰਾਜ ਗਿਰ ਜੀ, ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਈਸ਼ਵਰ ਗਿਰੀ ਜੀ ਦਾ ਅੱਜ ਜਨਮਦਿਨ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕੇਕ ਕੱਟੇ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗਿਫਟਾਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਆਓ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ। Thank you.
ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ? ਅਵੀਸ਼ੀ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਆਏ ਹੋਏ ਆ? ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਦੇ ਬਰਥਡੇ ਤੇ। ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਦੇ ਬਰਥਡੇ ਤੇ? ਹਾਂਜੀ, ਗਸਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਡੇਰੇ ਚ। ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ, ਜਨਮ ਦਿਨ ਮਨਾਇਆ, ਫਿਰ ਕੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇੱਥੇ? ਬਹੁਤ ਕੁਛ। ਕੀ ਕਰਿਆ ਅੱਜ ਇੱਥੇ? ਹਮਨੇ ਸਭ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਖਾਇਆ, ਕੇਕ ਕਾਟਾ, ਔਰ ਬੈਠੇ ਅਸੀਂ ਖੇਲੇ। ਅੱਛਾ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੇਕ ਵੀ ਮਿਲਿਆ? ਹਾਂ, ਖਾਧਾ ਤੁਸੀਂ? ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਟੇਸਟੀ ਥਾ, ਬਹੁਤ ਟੇਸਟੀ ਸੀ। ਕੇਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਕੀ ਸੀ ਖਾਣ ਨੂੰ? ਪਕੌੜੇ ਸੀ ਜੀ, ਪਕੌੜੇ ਸੀ, ਚਾਹ ਸੀ। ਓਕੇ, ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਧਨਰਾਜਗਿਰੀ ਜੀ ਹਰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਜੀ, ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਨੂੰ। ਓਕੇ, ਸੋ ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਅੱਜ ਕਿੱਥੇ ਨੇ? ਅੱਜ ਉਹ ਜੀ ਉੱਥੇ ਪੜ੍ਹਨ ਗਏ ਹੋਏ ਹਨ। ਹਾਂਜੀ, ਗੁਰੂਕੁਲ। ਤਾਂ ਅੱਜ ਫਿਰ ਕੇਕ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਧਨਰਾਜਗਿਰ ਜੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀ। ਹਾਂ, ਚਲੋ, ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ। ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀ। ਹਮੇ ਗਿਫਟ, ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਗਿਫਟ ਵੀ ਮਿਲੇ ਹਨ, ਤੋਹਫੇ ਵੀ ਮਿਲੇ ਹਨ, ਰਿਟਰਨ ਗਿਫਟ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਿੱਟ ਹੈ, ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਟੋਫੀਆਂ ਹੈ, ਬਿਸਕਿਟ ਹੈ, ਚਿਪਸ ਵੀ ਹੈ, ਚਿਪਸ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਯਾਨੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਖਾਣ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਹਾਂਜੀ, ਪੂਰਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਓਕੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਵੈਲਕਮ, ਹੈਪੀ ਬਰਥਡੇ। ਗਸਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਕੀ ਜੈ। ਹਾਂ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੋਲ ਦੇ। ਗਸਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਕੀ ਜੈ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਡਾ? ਅਰਾਧਿਆ। ਅੱਜ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਗਸਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋ, ਅੱਜ ਕੀ ਕਰਿਆ ਇੱਥੇ? ਈਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਹੈ। ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਹੈ। ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਵਧਾਈ, ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਵਧਾਈ ਜਨਮ ਦਿਨ ਕੀ। ਜਨਮ ਦਿਨ ਕੀ। ਅੱਜ ਹਮਨੇ ਖੂਬ ਵੀ ਕੀਆ, ਅੱਜ ਹਮਨੇ ਖੂਬ ਇੰਜੋਏ ਕੀਆ, ਔਰ ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਕੀਆ, ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਕੀਆ। ਓਕੇ, ਤੋ ਕੇਕ ਵੀ ਖਾਇਆ ਥਾ? ਹਾਂਜੀ। ਓਕੇ, ਆਪਕਾ ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ? ਅਰਪਿਤ। तो कैसा लगा आपको आज यहाँ जन्मदिन मनाया ईश्वरगिरी जी का? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा। केक काटा था? हाँ जी। और क्या क्या किया? और बहुत कुछ करा। क्या खाने में क्या खाया? ब्रेड, पकोड़े, जलेबी और केक। ओके, थैंक यू, वेलकम, थैंक यू, वेलकम। हैप्पी बर्थडे ईश्वर जी। हैप्पी बर्थडे ईश्वर वीर जी। कितने मिले? क्या है ये? पेंट है। पेंसिल। अच्छा, आपको क्या मिला? कॉपी, पेंसिल, कलर और पेंसिल, रेजर, थोपरन। ओके, केक खाया था? हाँ, कैसा था केक? अच्छा, अच्छा था। आपने, आपको भी क्या मिला है? पकौड़ा। पकौड़ा। अच्छा, केक भी खाया था? हाँ जी। है? मेरा केक। केक। हैप्पी बर्थडे। हैप्पी बर्थडे टू यू। हैप्पी बर्थडे। हैप्पी बर्थडे इस बाबा जी। हैप्पी बर्थडे इस बाबा जी। हैप्पी बर्थडे ईश्वर बाबा जी। आपका क्या नाम है? मेरा दृष्टि। आज ईश्वरगिरी जी का जन्मदिन मनाया गया। हाँ जी। कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा। हाँ जी। खूब इंजॉय किया? हाँ जी। कीर्तन भी किया? हाँ जी। सब कुछ किया, सब कुछ किया। हाँ जी। तो गिफ्ट भी मिला ना आपको? हाँ जी, मिला गिफ्ट। ईश्वरगिरी जी को हैप्पी बर्थडे। जी जी जी, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे ईश्वरगिरी जी। हाँ जी, संजू बालदी जी, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਜੋ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਗਸਾਈਆਣਾ ਦੇ ਡੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਧਨਰਾਜਗਿਰ ਜੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮਦਿਨ ਮਨਾਇਆ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਗਸਾਈਆਣਾ ਕੁਰਾਲੀ ਸ਼੍ਰੀ ਮਹੰਤ ਧਨਰਾਜਗਿਰ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਵੱਲੋਂ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਵਰਗਿਰੀ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮਦਿਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਧੂਮਧਾਮ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ।
बहुत बच्चे होर संगतां सारियां ने बहुत आनंद माणिया, केक भी वंडिया गया ते पकौड़े सारे बच्चे ने इंजॉय करिया पूरा। साडे डेरे दे सारे सेवादारां वल्लों ईश्वर गिरी जी नूं जन्मदिन दीआं बहुत बहुत वधाइयां। ते मैं तुहानूं दसना चाहुंदा आने वाली 12 तरीक जिस विच तुलसी विवाह दा प्रोग्राम है, श्री डेरा बाबा गुसाईयाणा दे प्रगाण विच इत्थे अपने डेरे विच कीता जाएगा। ते तकरीबन 10 बजे दे करीब बाला सुंदरी मंदिर बस स्टैंड तो बरात चलेगी। ते उस तो बाद फिर वह यशपाल गुप्ता जी, सरोज बंसल जी, इन्हां दे ग्रह निवास ते संतोष बंसल जी दे ग्रह निवास ते बरात का स्वागत किया जाएगा। उस तो बाद बाकी जो भी प्रोग्राम है वह डेरा बाबा गुसाईयाणा कुराली विच किया जाएगा। ते उस तो बाद 17 नवंबर तो 24 नवंबर तक श्रीमद भागवत कथा का आरंभ किया जा रहा है। उस विच भी सारे शहर निवासियों वध तो वध पुजन की अपील की जाती है। तो जो कथा का समय वह 2 बजे तो शाम को 5:30 बजे तक है। हाँ जी, ईश्वर गिरी जी बारे की कहूँगे? ईश्वर गिरी जी श्री महंत धनराजगिर जी महाराज जी के परम शिष्य, जो उच्च शिक्षा के लिए विश्वविद्यालय में गए हुए हैं, वहाँ भी उनका जो जन्म दिवस आज यहाँ से डेरे के सेवादार गए वहाँ बड़ी धूमधाम से मनाया गया है। हाँ जी, हाँ जी, गुरु जी के परम शिष्य हैं ईश्वर गिरी जी महाराज। गुसाई वाले की जय, बाबा झड़ी वाले की जय। पंडित महेंद्र मिश्रा जी, आज जो जन्मदिन मनाया गया है ईश्वर गिरी जी का, सो आपने शिरकत की है यहाँ पे और आप एक पक्के भक्त हो डेरा बाबा गुसाईयाणा के, क्या कहेंगे? गुरुदेव जी श्री श्री 1008 श्री महंत धनराज गिरी जी महाराज, जो हमारे गुरुदेव जी हैं, उनके सानिध्य में उनके ही शिष्य बाबा ईश्वर गिरी जी का जन्मदिन प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी बड़ी ही धूमधाम और श्रद्धा नाल मनाया गया। अभी वो वेदाध्ययन कर रहे हैं जो कि अभी वेदशाला में ही हैं, और वहाँ भी बहुत से शिष्यगण उनका जन्मदिन मनाने पहुँचे हुए हैं, और यहाँ भी गुरुदेव जी के शिष्यगण उनका जन्मदिन गुरुदेव जी के सानिध्य में इस जन्मोत्सव का कार्यक्रम रखा गया है, जन्मदिन का कार्यक्रम रखा गया है। तो सभी शिष्यगण यहाँ भी पहुँचे हुए हैं। प्रत्येक वर्ष की भांति आपने भी बहुत अच्छा योगदान दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ए धीमान चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद। हर कार्यक्रम में आप जो है बहुत सहयोग करते हैं, और हमारे यह कार्यक्रम की कोई भी कार्यक्रम होता है उसको दूर दराज जहाँ भी डेरे के शिष्यगण भक्तगण हैं वहाँ तक आप हमारे यहाँ की खबर पर भेजते हो, तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी सारी टीम का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे एक और सूचना हमारे द्वारा जो है दी जा रही है, जो कि गुरुदेव जी कार्यक्रम तो ये गुरुदेव जी के सानिध्य में ही है, पर शिष्य होने के नाते हम आपको एक और सूचना दें कि 12 नवंबर दिन मंगलवार को श्री सालगराम जी भगवान और माता तुलसी जी का विवाह बड़ी ही धूमधाम से मनाया जा रहा है, जिसकी बारात बस स्टैंड श्री बाला सुंदरी मंदिर से 12 तारीख को मंगलवार को, 12 नवंबर मंगलवार को 10 बजे वहां से प्रस्थान करेगी और खुशी राम कॉलोनी में यशपाल गुप्ता जी के यहां पर पहुंचेगी। और जो है सारा कार्यक्रम विवाह का जो संपूर्ण कार्यक्रम है वह सिद्ध श्री डेरा बाबा गुसाईयाणा में रखा गया है। तो आप सभी से जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचे वह उपस्थित हों और ज़्यादा से ज़्यादा पहुँच करके धर्म लाभ उठाएं, और जो है भगवान का विवाह देखें और धर्म लाभ उठाएं। आप सभी को आमंत्रण है, आप सभी का जो है बहुत बहुत अभिनंदन रहेगा, करेंगे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत होगा, आप सभी धर्म लाभ ज़रूर उठाएँ।
और अगला कार्यक्रम 17 नवंबर जी, 17 नवंबर से यहीं पर सिद्ध श्री डेरा बाबा गोसाईंवाला कुराली में गुरुदेव जी के गुरुदेव ब्रह्मलीन सिद्ध श्री श्याम गिरी जी महाराज जी की बरसी 24 नवंबर को है। बरसी के उपलक्ष्य में 17 नवंबर से श्री मद्भागवत पुराण का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी कलश यात्रा सुबह 10 बजे 17 तारीख को 17 नवंबर को सुबह 10 बजे कलश यात्रा निकलेगी और दोपहर 2 बजे से 17 तारीख को ही 17 नवंबर से ही दोपहर 2 बजे से श्री मद्भागवत पुराण का आयोजन है। आप सभी लोग बढ़ चढ़ कर के इसमें पहुंचने की कृपालता करें और धर्म लाभ उठाएं। इसके बाद 23 तारीख तक श्री मद्भागवत पुराण का जो है सप्ताह कार्यक्रम चलेगा, प्रवचन चलेंगे और इसके बाद 24 तारीख को यज्ञ पूर्णाहुति और लंगर भंडारे का आयोजन किया गया है। तो आप सभी लोगों को इसमें भी आमंत्रण है, आप सभी लोग बढ़ चढ़ करके पहुँचें और धर्म लाभ उठाएं। जय गुरुदेव जी की, जय बाबा झड़ी वाले की। एक बार फिर गुरुदेव जी श्री श्री 1008 श्री महंत धनराज गिरी जी महाराज सिद्ध श्री डेरा बाबा गोसाईंवाला कुराली के समस्त भक्तगण शिष्यगण जो भी हैं सभी लोग 12 नवंबर को तुलसी विवाह में और 17 नवंबर से 24 नवंबर तक श्री मद्भागवत पुराण के कार्यक्रम में आमंत्रित हैं। आप सभी लोग पहुँचें और धर्म लाभ उठाएं। जय गुरुदेव जी की, जय बाबा झड़ी वाले की, बाबा झड़ी वाले की जय।